स्वरूप की बात करेंगे, चूँकि जो भारत का भौतिक स्वरूप है एक महत्वपूर्ण चैप्टर है। ज्योग्राफी का सबसे महत्वपूर्ण चैप्टर, अगर आप सभी विद्यार्थियों को ये चैप्टर याद आ जाता है तो समझो ज्योग्राफी की रीढ़ की हड्डी है। ये आपको याद नहीं तो ज्योग्राफी समझने में भी बेकार है। सबसे हार्ड चैप्टर, सबसे महत्वपूर्ण चैप्टर, चाहे रीढ़ पटवार को सारे साइंस कोई सी भी सबसे गजब का चैप्टर, सबसे महत्वपूर्ण चैप्टर है। डिटेल में बातें करें, इसमें मुझे 2-3 वीडियो बनानी पड़ेगी भौतिक स्वरूप में, काफ़ी बड़ा चैप्टर है। दोस्तों सबसे पहले ये भारत है, मैं इस संपूर्ण भारत को 100 इकाई में मानता हूँ। 100 इकाई, 100% मानते हैं ये पूरा भारत जो अपना था उसको अपने ऐड कर दिया, जैसे द्वीप के अपने दे दिए, ये अपना नेटवर्क को निकाला, ठीक है। तो ये संपूर्ण भारत 100 इकाई है। कई बार प्रश्न आता है तो पूरे भारत के कुल क्षेत्रफल के 10.7% पर पर्वत है। कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि भारत के कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत पर पर्वत है, तो 10.7 पर पर्वत है, 18.6 पर पहाड़ियाँ हैं, 27.7 पर पठार है और 43% पर मैदान। कई बार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इसलिए आपको याद करना पड़ेगा। मैं नक्सल इसलिए बता रहा था कि आपका टाइम भी कम लगे, टाइम कम लगे, और दूसरी बात है कि आपको जब आप नोटबुक लेके बैठेंगे तो नोट्स बनाने में आपको तकलीफ ना हो। तो क्वेश्चन है कि संपूर्ण भारत में कितने प्रतिशत पर्वत है, 10.7 पर, पहाड़ी कितने पर है, 18.6 पर, पठार कितने पर है, 27.7, और सबसे ज़्यादा मैदान 43%। अब ये जो भारत है, इस भारत को अपने उच्चावच व संरचना की दृष्टि से भारत में कुछ भौतिक स्वरूप है, जैसे रेलवे। कई बार SSC वगैरह में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भारत के कुल कितने भौतिक स्वरूप है। तो भारत के कुल कितने भौतिक स्वरूप में आप देखते हैं, देखो एक हिमालय, भारत का एक भौतिक स्वरूप हिमालय, हिमालय से निकलने वाले नदियों यहाँ पे मैदान का निर्माण किया। तो दूसरा आपका उत्तर भारत का विशाल मैदान, आपका एक भौतिक स्वरूप हिमालय, हिमालय की 4 संख्याएं जो किधर है, हिमालय, फिर हिमालय से निकलने वाली नदियों ने उत्तर भारत के विशाल मैदान का निर्माण किया, 2 भौतिक स्वरूप। ये विंध्याचल पर्वतमाला, विंध्याचल पर्वतमाला के दक्षिण प्रायद्वीप की भारत है, एक भौतिक स्वरूप। चौथा आपका समुद्र तटीय मैदान, ये आपको पता है पूरा पूरा समुद्र, जिधर बंगाल की खाड़ी, जिधर बांग्लादेश, उधर बंगाल की खाड़ी, जिधर अरब साइड, उधर अरब साइड, ये काम ये जो होता है। यहाँ पर राजस्थान की सीमा है, राजस्थान के साथ जो जलीय सीमा ये पहले आएगा, कैंप जिसे वर्णमाला में कैंप लग जाता है, जैसे कच्छ की खाड़ी पहले आएगी, बाद में। तो ये समुद्र तक की मैदान है, ये द्वीप समूह, ठीक है। बंगाल की खाड़ी, अंडमान निकोबार, अरब सागर के दक्षिण, ऐसे। तो कहने का हिमालय पर्वत एक भौतिक समूह, दूसरा मैदान है इसमें प्रायद्वीप के भारत है, चौथा समुद्र तक के मैदान है, 5वां द्वीप समूह, छठा आपका मरुस्थल, मरुस्थल में अपने खाकर मरुस्थल पड़ते हैं, सीट मरुस्थल जो कि हिमाचल प्रदेश है, ये अपने पड़ते हैं, ठीक है। तो उच्चावच में संरचना की दृष्टि से भारत के कितने भौतिक स्वरूप हो गए, 6। हिमालय नोट करेंगे, हिमालय, उत्तर भारत का विशाल मैदान, प्रायद्वीप भारत, समुद्र तक के मैदान, और नेक्स्ट आपका द्वीप समूह, और छठा आपका मरुस्थल। अब दोस्तों होता है क्या है कि अपने सबसे पहले हिमालय पर्वतमाला को पढ़ेंगे। देखो हिमालय पर्वतमाला का जन्म कैसे होता है, सबसे पहले जन्म के बारे में आपको पढ़ेंगे। तो जन्म को लेकर, क्योंकि सबसे पहले जन्म पढ़ेंगे तब जाकर हिमालय की बात करेंगे। तो सुनिए दोस्तों, भूगोल वेताओं ने संपूर्ण पृथ्वी को कुछ प्लेटों में विभाजित किया है। प्लेट क्या होती है, प्लेट स्थल खंड का वह दृढ़ भूभाग होता है जिस पर आधारित। सपोज को ये जो महाद्वीप है, इन महाद्वीप जहाँ पर मानव का अधिवास है, इन्हीं को प्लेट कहते हैं। जैसे मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, ये स्थल खंड की प्लेट है, मैं भारत में हूँ तो इसका नाम देता हूँ भूमि भारतीय प्लेट। ऐसे भूगोल होता है कुछ प्लेट विभाजित की, जैसे भारतीय प्लेट है, यूरेशिया प्लेट है, यूरोप प्लस एशिया, यूरेशिया प्लेट है, अफ्रीका प्लेट है, उत्तर अमेरिका प्लेट है, दक्षिण अमेरिका प्लेट है, ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड की ऑस्ट्रेलिया प्लेट है। तो ऐसे कुछ प्लेटें, ठीक है। होता क्या है, जैसे ये पृथ्वी, मित्रों इधर आपको पृथ्वी भी याद जाएगी, पृथ्वी की आर्थिक संरचना याद जाएगी, तो आप देखना भूगोल जैसे श्रेष्ठ हो गए, पृथ्वी की आंतरिक संरचना को 3 भागों में बांटा है। ये पृथ्वी है,
तो जो सुरेश महोदय हैं, इस सुरेश महोदय ने गणित की 3 पत्ते बताए। इसमें सबसे ऊपर वाले का नाम होता है श्याम। सबसे ऊपर की का नाम है श्याम, नंबर 2 पे सीमा, नंबर 3 पे दीपी। 3 पत्ते बताए सुरेश महोदय। तो होता क्या है कि जैसे अब आपने सभी को पता है, हम यहाँ पर रहते हैं, इस पर श्याम पर नोट करेंगे, हम कहाँ पे रहते हैं, श्याम पर। अब यहाँ से हम जैसे जैसे ऊपर को जाएंगे, सभी को पता है जैसे मैं यहाँ इसके ऊपर श्याम पर, जैसे जैसे ऊपर जाऊँगा तापमान ऊंचाई पर तापमान घटता रहता है, लेकिन मैं जैसे नीचे जाऊँगा तो तापमान बढ़ता रहता है। यानी यहाँ ग्राफ की नीचे को जाने पर टेम्परेचर प्लस होता है और यहाँ पर टेम्परेचर माइनस होता है। ठीक है, इस जैसे कि कई बार ज्योमेट्री पढ़ते हैं, इसे एक जो ऊंचाई से ऊंचाई को जाने तो तापमान कम होता है, इसे कहते हैं सामान्य तापमान पतन। ठीक है, तो हम यहाँ इस पर जब नीचे को आते हैं तो टेम्परेचर प्लस होता है, ये तो यहाँ से ये हालांकि दृढ़ हुआ, लेकिन सीमा तक आते आते कितना अधिक टेम्परेचर हो जाता है, सीमा पूरी पिघल जाती है, इसलिए ये सीमा पिघली हुई अवस्था में। यहीं पर आपका गर्म तप्त लावा मिलेगा, मैग्मा जिसे कहते हैं मैग्मा मिलेगा, तो ये है आपकी लिक्विड। ठीक है, तो हम ये वही बात होगी, ये पूरी पिघली हुई है, सीमा पिघली हुई है, सियाल कठोर है। ठीक है, तो हम कहेंगे कि सीमा पूरी पिघली, हम जो है जो सियाल है, ये सियाल सीमा पर तैरता है। ठीक है, ऐसे जैसे सीमा पिघली हुई है, सियाल सीमा पर तैरता है। ठीक है, इस सीमा में जो हलचल होती है यहाँ पे भूकंप वगैरह आते हैं। ठीक है, और ये लावा भी जो गर्म लावा होता है, आपको पता है ज्वालामुखी कैसे आती है, भूकंप कैसे आते हैं, वो यही सीमा और सियाल की कुछ गतिविधियाँ होती है। जैसे सपोज करो इस सीमा में पूरा का पूरा पिघली हुई, इसमें जैसे जो तालाब है, तालाब में पत्थर फेंकते हैं, तो जैसे पत्थर फेंकते हैं तो उस तालाब में जैसे कोई नाव होती है, पत्थर के फेंकने को जैसे तालाब का जल गोले मारता है और नाव डूब जाती है, ऐसे इसमें कोई गतिविधि होती है। सपोज को यहाँ से कोई बहुत बड़ी चट्टान टूटकर इसमें गिरी या यहाँ पर बहुत बड़ी गतिविधि होती है, तो इसमें ये मैग्मा ऐसे हलचल करता है, जिसके कारण सियाल की बूंदें लगती हैं, इसी से होता है। ठीक है, अब वो ज्वालामुखी कैसे आती है, यही से समझना है। ज्वालामुखी कैसे आती है आपको पता है, जैसे कोई गर्म चीज़ होती है, सपोज करो आज आप दाल बना रहे हैं, बनाना दाल, तो दाल जब आप बनाते हैं तो दाल में आप जब पानी को गर्म करते हैं, तो पानी जैसे ही पानी गर्म होकर भाप बनता है और इस भाप को बाहर निकलने का प्रयास करते हैं और एक ऊपर की दीवार पर जोरदार ऐसे धक्के मारते हैं। ठीक है, याद करना सेम सबके आपको में सेम दिखा है कि ये जो है ये भाप है, बाहर निकलने का प्रयास करते हैं। ऐसे यहाँ पर भी गर्म भाप ये भाप बाहर निकलने का प्रयास करते हैं, इस सियाल पर जोरदार धक्के मारते हैं, जहाँ कहीं कमजोर ग्राफ आता है उसको यह मैग्मा डिस्पोज हो जाता है और ये मैग्मा ऐसे बाहर आ जाता है, इसी से आपका बनता है ज्वालामुखी। क्या बनता है, ज्वाला। ठीक है, तो मेरा कहने का मतलब मुझे तो नहीं समझाया, मुझे पत्रकार की संरचना नहीं जाना है, मैंने तो कहने का मतलब सियाल इस पे तैर है सीमा पर, एक क्वेश्चन हम इस पे रहते हैं सियाल पर, हम इस पे तैर हैं सीमा पर, प्रत्येक सबसे आम की संरचना क्वेश्चन नहीं। ठीक है, तो होता क्या है कि हम सीमा पर तैर, वैसे इसको कंप्लीट करने के कई बार पूछ लिया जाता है सियाल में किस तत्वों की पता होता है, सीमा में किन तत्वों की पता होता है, तो वैसे ही याद होता है सी से सिलिका होता है, सिलिका, ऐसे एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम, सी से सिलिका, भाई में से मैग्नीशियम, नी से निकेल और के से फेरस। इसलिए आपको दाल देखना कई बार पूछ लेता है निकिल में किन तत्वों के पदार्थ, नी से निकिल, के से फेरस, सी से सिलिका, में से मैग्नीशियम, सीमा, सिया, सी से सिलिका, ऐसे एल्यूमिनियम, किन तत्वों के पदार्थ होते हैं। अच्छा, तो हम बात कर रहे हैं कि हम किसमें कह रहे हैं, सीमा। ठीक है, तो होता क्या है कि ऐसे बोल देता हूँ, कुछ लेके बताइए, जैसे कि मैं इधर आ रहा हूँ, ये भारतीय प्लेट
ये इंडियन प्लेट है। इस भारत के ऊपर एक तरह से एशिया, भारत भी एशिया में आता है, ये एशिया है, पूरा का पूरा एशिया है, और वहाँ पे यूरोप है। भूगोल नेताओं ने यूरोप और एशिया को मिलाकर एक प्लेट का नाम दिया, जिससे नाम दिया यूरेशिया। क्या नाम दिया? यूरेशिया, यूरेशिया। ठीक है, अब मैंने बताया था कि हम किस पे तैर हैं, सीमा पर। तो ये जो भारत की प्लेट है, ये अपने से बड़ी यूरेशिया प्लेट से टकरा है। देखो हम तैर रहे हैं, तो तैरने के बाद एक दूसरे के निकट आए या दूर जाएंगे। तो जब हम एक दूसरे के निकट आए, ये प्लेट बड़ी है, ये इस तरह है, इंडियन प्लेट इससे हल्की है, ये ऊपर ऊपर हो सकती है, और ये यूरेशिया प्लेट से टकराएगी। तो टकराने से ऐसे भारत के यहाँ पर नवीन वलित मोड़दार, नवीन वलित मोड़दार हिमालय पर्वतमाला का जन्म हुआ। नोट करना है हिमालय का जन्म इससे हुआ। हिमालय का जन्म प्लेट विवर्तन के सिद्धांत के आधार पर इंडियन प्लेट के, प्लेट विवर्तन के सिद्धांत के आधार पर इंडियन प्लेट के यूरेशियन प्लेट के टकराने से हुआ। ये विश्व का सबसे नवीन पर्वत है, यह एक वलित मोड़दार पर्वतमाला है। तो जन्म आपको याद हो गया, जन्म कैसे हुआ कि जैसे कोई दो चीज ऐसे टकराएगी तो टकराने पर ऐसे होती है। तो ऐसे में भी इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट से टकराई, तो यहाँ पर नवीन हिमालय का जन्म। मित्रों, इस हिमालय को भी हम सामान्य परिचय हिमालय का है कि ये जो हिमालय है, यहाँ पे देखो एक नदी है, इस नदी का नाम है, जैसे कि मैंने वहाँ पे देख रखा है इधर, यहाँ पे एक पर्वत है जिसका नाम है मानसा पर्वत पर्वत, और यहाँ पर एक नंगा पर्वत। हमारा जो हिमालय है, ये कई बार बहुत बार पूछा गया है कि हमारा वास्तविक हिमालय किसके मध्य है। मित्रों, हमारा वास्तविक जो हिमालय है, ये पूर्व में नामचा बर्वा पर्वत के निकट जो आपकी ब्रह्मपुत्र नदी है, ये नदी आपकी ब्रह्मपुत्र है, ब्रह्मपुत्र, तो हमारा जो वास्तविक हिमालय है, ये पूर्व में नामचा बर्वा पर्वत के निकट ब्रह्मपुत्र नदी के ओर से होकर पश्चिम में आपकी नंगा पर्वत के निकट सिंधु नदी के ओर के मध्य है। ठीक है, आपको नामचा बर्वा पर्वत याद करना पड़ेगा, आपको नंगा पर्वत याद करना पड़ेगा। ठीक है, इनके मध्य ही हमारा वास्तविक हिमालय। इसकी औसत जो ऊंचाई है वो 6000 मीटर है, औसत ऊंचाई। ये जो हिमालय है, यह है एक नवीन वलित मोड़दार पर्वतमाला है। मित्रों, इस हिमालय को हम 4 भागों में हैं, 4। अब आपको जहाँ पे मैंने वहाँ पे 4 लाइन दर्शाई, उन 4 लाइनों को यहाँ पे किया है, आप भी नोट करके लिखेंगे। हिमालय के कितने विभाग ये 4। ठीक है, सबसे ऊपर से सबसे ऊपर से ट्रांस। ठीक है, सबसे ऊपर का बोलते हैं ट्रांस। सबसे ऊपर जो हिमालय ट्रांस हिमालय, इधर देखिए सबसे ऊपर ये ट्रांस हिमालय, क्योंकि इस हिमालय का अधिकतर विस्तार तिब्बत देश है, तिब्बत देश है। ठीक है, तिब्बत हालांकि आजकल चीन ने कब्जा कर लिया। तो सबसे ऊपर ट्रांस हिमालय, इसका अधिकतर विस्तार तिब्बत देश में, इसलिए तिब्बत हिमालय भी कहते हैं। इसके नीचे है हिमालय, सर्वोच्च बृहद महान हिमालय। इससे नीचे हिमाचल श्रेणी, लघु या मध्य हिमालय, और सबसे नीचे है शिवालिक, निम्न या बाह्य हिमालय। आपको चारों की चारों याद करनी पड़ेगी, जैसे मुझे याद है। सबसे ऊपर ट्रांस हिमालय, अधिकतर विस्तार तिब्बत देश में, तिब्बत हिमालय कहेंगे। उसके नीचे हिमालय, सर्वोच्च बृहद महान हिमालय। उससे नीचे, उसके नीचे हिमाचल श्रेणी, लघु या मध्य हिमालय, और सबसे नीचे शिवालिक हिमालय। ठीक है, एक एक को डिटेल में पढ़ेंगे। देखो, ट्रांस हिमालय ये सबसे ऊपर है, इसका अधिकतर विस्तार तिब्बत देश में, इसलिए इसे तिब्बत हिमालय कहते हैं। ठीक है, इसके अलावा आपको थोड़ी देर के लिए स्टॉप करना है, और एक महत्वपूर्ण चीज नोट करनी है कि जो जम्मू कश्मीर है, इस जम्मू कश्मीर में हिमालय की 4 श्रृंखला है। RSP 2013 का क्वेश्चन है, UPSC में असिस्टेंट कमांडेंट 2015-16 का क्वेश्चन है। मैं कहता हूँ बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जम्मू कश्मीर राज्य में हिमालय की 4 श्रृंखला है, उनका उत्तर से दक्षिण में क्रम क्या है या दक्षिण से उत्तर में क्रम क्या है। तो जम्मू कश्मीर राज्य में हिमालय की जो 4 श्रृंखला है, उनका देखो उत्तर से दक्षिण में क्रम है।
के एल जे पी, आप याद करना फिर से, के एल जे पी, दोबारा बोलो, के एल जे पी। के का मतलब काराकोरम, एल का मतलब लद्दाख, जे का मतलब जास्कर, पी का मतलब पेन बन जाते हैं, ठीक है। तो जो इस हिमालय की जो 4 श्रृंखला से 3 श्रृंखला है, के एल जी, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, वो आपके इसी ट्रांस में, ठीक है। तो ऊपर में देखो मैंने दर्शा रखा है, तीनों श्रृंखला ये किसमें आपके ट्रांस में। इसी के अलावा भारत की सबसे ऊंची चोटी जो है, हालांकि 5 अधिकतम क्षेत्र में आती है, तो भारत की सबसे ऊंची चोटी केटू गोडमेल पोस्टिंग 8611 मीटर, ये भी आपकी इसी में। कई बार पूछना होता है कि भारत की सबसे ऊंची चोटी केटू गोडमेल पोस्टिंग किसमें, तो ट्रांस हिमालय में, तीनों श्रृंखला इसमें रहेंगे, ठीक है। इसके अलावा जो काराकोरम, देखो काराकोरम एक बहुत ऊंची पर्वत श्रृंखला है, इस काराकोरम को एक बहुत ऊंची श्रृंखला है, भारत की सबसे ऊंची श्रृंखला है, इसलिए इसको बैकबोन ऑफ हाई एशिया, बैकबोन ऑफ हाई एशिया, उच्च एशिया की रीढ़ की हड्डी कहा जाता है। तो क्वेश्चन के बार आ जाए, बैकबोन ऑफ हाई एशिया किसे कहेंगे, तो अपना है, ठीक है। नेक्स्ट बात करता हूँ मैं हिमालय सर्वोच्च बृहद महाहिमालय की। देखो नाम ही है सर्वोच्च, सबसे ऊंचा, बृहद, महा, हिमालय, तो जो सबसे ऊंचा है उसके ऊपर तो हिम जमेगी, हिमालय नाम, ये वास्तविक हिमालय, ये हमारा वास्तविक हिमालय, जो कि आपका इधर नामचा पर्वत, ब्रह्मपुत्र नदी का मूल, इधर नंगा पर्वत, सिंधु नदी के मध्य फैला हुआ है, यही हमारा वास्तविक हिमालय है। इसकी औसत ऊंचाई 6100 मीटर के आसपास बताते हैं, 6000 मीटर। औसत जो इसकी चौड़ाई है 120 से 190 किलोमीटर बताते हैं। और विश्व की जो अधिकांश ऊंची चोटी है, जैसे विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट, ये आपके विश्व की सबसे ऊंची चोटी आपकी माउंट एवरेस्ट यहाँ पर है, नेपाल में। देखो ये आपका ये विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट 8848, ये कहाँ पर है, ये आपके नेपाल में है, ये इसी में हिमालय सर्वोच्च बृहद। इसके अलावा कंचनजंगा है, बकालू है, कंचनजंगा, नंगा है, कामेट है, नामचा बरुआ पर्वत है, ये सभी इसी में है, ठीक है। जो आपकी माउंट एवरेस्ट चोटी है, इस माउंट एवरेस्ट चोटी को पहले तिब्बती भाषा में बोलते थे चोंगुलुंगमा, क्वेश्चन ये बार आता है, माउंट एवरेस्ट को तिब्बती भाषा में क्या कहते थे, चोंगुलुंगमा, और नेपाल में इसे कहते थे सागर, ठीक है। ये जो हमारा हिमालय, यही महाहिमालय सबसे महान है। इसके अलावा नेक्स्ट नंबर 3 पे आता है हिमाचल श्रेणी, लघु या मध्य हिमालय। देखो एक बहुत गजब क्वेश्चन आ रहा है कि ट्रांस हिमालय और हिमालय के मध्य का क्षेत्र को क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं इंडो शांतो सतर्क, ध्यान रखना। ट्रांस और हिमालय के मध्य इंडो शांतो सतर्क, हिमालय और हिमाचल श्रेणी के मध्य इसको बोलते हैं मैन सेंट्रल थ्रस्ट, मैन सेंट्रल थ्रस्ट नोट करेंगे। इसके अलावा हिमाचल श्रेणी और शिवालिक के मध्य मैन माउंटेन फॉल्ट, ये तीनों चीजें याद होनी चाहिए, कई बार पूछ लिया जाता है, ज्यादातर क्वेश्चन मैन सेंट्रल थ्रस्ट का आता है। तो ये आपका हिमालय और हिमाचल श्रेणी के मध्य, ट्रांस हिमालय और हिमालय के मध्य इंडो शांतो सतर्क, और शिवालिक और हिमाचल श्रेणी के मध्य मैन माउंटेन फॉल्ट, ये तीनों आपको याद होनी चाहिए। हिमाचल श्रेणी ऊंचाई ज़्यादा मायने में, ऊंचाई लंबाई चौड़ाई आपको याद नहीं करनी है, एक सामान्य लोग के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। ऊंचाई 3700 से 4500, औसत चौड़ाई 80 से 100 किलोमीटर। यहाँ पर कुछ घाटियाँ हैं और इन घाटियों में कुछ अल्पाइन घास के मैदान पाए जाते हैं, ये विषय के बारे में। हिमाचल श्रेणी में कुछ अल्पाइन घास के मैदान है, इन अल्पाइन घास के मैदानों को कश्मीर में मर्ग कहते हैं, नोट करना है। इन अल्पाइन घास के मैदानों को कश्मीर में क्या कहते हैं, मर्ग। उत्तराखंड में बोलेंगे बुग्याल में प्यार। इसके अलावा भारत के अधिकांश स्वास्थ्य वर्धक स्थान जैसे मसूरी, नैनीताल, चक्राता, दार्जिलिंग, डलहौजी, ये सभी यहीं पर, ठीक है। इसके बाद में सबसे नीचे सबसे गजब क्वेश्चन शिवालिक निम्न या बाह्य हिमालय, क्योंकि ये सबसे नवीन हिमालय, पहला क्वेश्चन आता है के बाद हिमालय का सबसे नवीन हिमालय कौन सा है, या सबसे नवीन हिमालय कौन सा है, शिवालिक। सबसे निम्न हिमालय
नीचे सबसे बाहर की ओर है। ये ऐसा हिमालय जिसका अभी भी निर्माण हो रहा है, ठीक है। इसकी औसत ऊंचाई जो है 900 से 1200 मीटर है। इसकी जो चौड़ाई है वो 10 से 50 किलोमीटर है। जो अधिकतर चौड़ाई है वो यहाँ पे पंजाब के मैदान में 50 किलोमीटर के आसपास, जैसे जैसे यहाँ जाएंगे कम होती है, ठीक है। ये जो शिवालिक है, ये शिवालिक से कुछ घाटे हुए जिनको हमने जैसे पूर्व में दुनिया द्वार कहते हैं, जैसे देहरादून हरिद्वार, ठीक। ये शिवालिक है सबसे नवीन हिमालय, विकसित हिमालय में आपको बताया था। इसके अलावा पंजाब में क्या होता है कि पंजाब में आपको पता है पंजाब में कृषि प्रधान राज्य, यहाँ पर शिवालिक की घाटियों को काट दी है, इसलिए यहाँ पर रेत की नदियाँ बहती हैं। इन रेत की नदियों को स्थानीय भाषा में चाओ कहते हैं। कई बार प्रश्न पूछा गया है चाओ क्या है। तो जो पंजाब में शिवालिक की कटाई होने पर वहाँ जो रेत की नदियाँ बहेगी उन्हीं को क्या बोलेंगे, चाओ। क्या बोलेंगे, चाओ, ठीक है। इसके बाद में हम जो हिमालय है, इस हिमालय का नदियों के आधार पर एक महोदय है सिडनी पुराण महोदय। इस सिडनी पुराण महोदय, सिडनी पुराण महोदय ने हिमालय को नदी घाटियों के आधार पर इसका कुछ प्रादेशिक विभाजन किया। जैसे कि मित्रों मैं क्लास में बता रहता हूँ, राजस्थान ऐसा ही पूछा गया, ठीक है। सबसे गजब क्वेश्चन आज की क्लास का आप नोट करके लिखेंगे। सिडनी पुराण महोदय ने नदी घाटियों के आधार पर हिमालय को प्रादेशिक रूप से विभाजित किया, जो इस प्रकार है। सबसे पहले करेंगे अपने पंजाब या कश्मीर हिमालय, पंजाब या कश्मीर हिमालय, ठीक है। इसके लिए सबसे पहले कुछ नदियाँ देख लेंगे। देखो मित्रों, ये आपकी सिंधु नदी शायद जैसे समूह नदियों का चर्चा चलेगा, बहुत गजब तरीके से हम पढ़ेंगे, उसमें आप जाएंगे। ये सिंधु नदी है, ये सतलज नदी है, आपको दिख रहा होगा शायद, थोड़ा जूम करता हूँ इसको, जूम। ये सिंधु नदी है, ठीक है। ये सतलज नदी, ये सिंधु है, ये सतलज है, यह काली नदी है, ये तीस्ता है, और ये ब्रह्मपुत्र है, ठीक है। तो यहाँ पे इस सिंधु और इस सतलज के मध्य आपको पता कौन है, यहाँ पे पंजाब में सबको पता है कश्मीर है, इसलिए इस क्षेत्र के आधार पर इसका नाम दे दिया पंजाब या कश्मीर हिमालय। बहुत गजब क्वेश्चन है, पंजाब या कश्मीर हिमालय किस नदी के मध्य है, तो सभी को पता है सिंधु और सतलज के मध्य। पंजाब हिमालय किसके मध्य है, पंजाब या कश्मीर में सिंधु या सतलज के मध्य दिखा है आपको, वेरी गुड। अब यहाँ पे कौन कौन से राज्य आते हैं आपको सबको पता है, जम्मू कश्मीर है, पंजाब है, हरियाणा का कुछ पार्ट है, इसके अलावा आपका हिमाचल प्रदेश किया है, इसके अलावा आपका सर्विस में। नेक्स्ट है नंबर 1 पे हो गया। दूसरा है सतलज, और ये आपकी काली नदी है, ठीक है। तो सतलज और काली नदी के मध्य कुमायूं हिमालय, यही क्वेश्चन आपका राजस्थान ऐसा भी पूछा गया। सतलज और काली के मध्य कौन से हिमालय, कुमायूं। देखो कैसे काली, आपको ये याद करना कैसे काली, कुमायूं काली सतलज 120 किलोमीटर की चौड़ाई में फैला हुआ, 560 है। फिर आपका है नेक्स्ट है काली और तीस्ता नदी के मध्य नेपाल। देखिए पूरा नेपाल, इसका अधिकतर विस्तार नेपाल देश में, इसलिए इसको बोलेंगे नेपाल हिमालय। तो तीसरा आ जाए नेपाल हिमालय किसके मध्य, काली और तीस्ता। इसकी चौड़ाई 800 किलोमीटर, इसलिए क्वेश्चन तो बनता है कि सबसे चौड़ा हिमालय कौन सा, नेपाल में। सर्वाधिक विस्तार नेपाल में, आपकी कंचनजंगा है, माउंट एवरेस्ट है, इसी में आएंगे। नेक्स्ट है इस तीस्ता नदी और इस यहाँ पे ब्रह्मपुत्र नदी, जिसको अरुणाचल प्रदेश में दियांग कहते हैं, तो तीस्ता नदी और दियांग ब्रह्मपुत्र के मध्य आपको पता असम है, इसलिए इसे असम हिमालय कहते हैं। इसमें आपका सिक्किम, भूटान, अरुणाचल प्रदेश, असम वगैरह राज्य है। तो ये आपको याद करना है। अब अपना जो पॉइंट रह जाता है वो है हिमालय के प्रमुख दर्रे, ठीक है। तो जल्दी से अपने हिमालय के दर्रे भी याद कर लेते हैं। चलो मैं बेटा आपको अपने लोगों को उतार लेंगे। सबसे पहले हिमालय को दर्रे कर रहे हैं, इन दर्रों में अपनी पढ़ेंगे जम्मू कश्मीर के दर्रे, ठीक है। फिर अपने एक दर्रे को याद करेंगे,
जैसे सबसे पहले जम्मू कश्मीर के दर्रे याद कर रहे हैं, तो मैं जम्मू कश्मीर के दर्रे लिखा हूँ, आप सभी लोग लिखेंगे जम्मू कश्मीर के दर्रे। इसमें सबसे पहले आपको पता है ये चार चीजें आपकी के एल दिमाग में के एल, इसमें आप एल को छोड़ो लगा, बाकी तीनों दर्रे इसी में जम्मू कश्मीर सभी को पता है, देखा जम्मू कश्मीर। तो काराकोरम इसी में, काराकोरम जास्कर इसी में है, पीर पंजाल इसी में, बनिहाल इसी में, इसी में आपकी जवाब है, इसके अलावा गुर्जी इसी में है, अगिल है, कुंजराव है, लालकला है, ये कुछ दर्रे और एक जोजिला है महत्वपूर्ण। अब इनको कैसे अपने केएलजीबी तो आप याद छोड़े, बनिहाल, देखो बनिहाल का मतलब ननिहाल, जैसे कि मैं गोरा होना चाहता हूँ तो भाई गोरा होना चाहता हूँ, मेरा ननिहाल कहाँ पर होना चाहिए, जम्मू कश्मीर में, सीधी सी बात है। तो मैं गोरा होना चाहता हूँ इसलिए मेरा ननिहाल कहाँ पर होना चाहिए, कहाँ पर होना चाहिए, जम्मू कश्मीर। तो मैं गोरा होना हैंडसम होगा तो कहाँ पे जाऊँगा, जवाहर से, जवाहर से। इसका गुर्जी, गुर्जी यानी भुजावती, मुझे अगर जम्मू कश्मीर में रहना तो कैसा दिल रखना है, बुझाओ, क्योंकि वहाँ पे कब बोले जाए कोई पता नहीं। तो गुर्जी कहाँ पे है, जम्मू कश्मीर में। अगिल, एहिल, ये दिल किससे लगा हुआ है, जम्मू कश्मीर से। कुंजराव वहीं पे, लालकला, जम्मू कश्मीर का प्रांत हम हार चुके थे चीन से, आपस में क्या प्रांत है, कुछ प्रांत लोग पाकिस्तान को भी ऐसे ही छोड़ दिया, लेकिन हम कह रहे हैं कि भाई चलो वो टाइम अलग था, अब टाइम अलग, इसलिए इसको लाओ वापस लाओ। जम्मू कश्मीर का जो कुछ हिस्सा है हमने विदेशों को छोड़ रखा है या कोई भी प्रस्तुत किया उसको वापस लाओ। जो जिला हमारे सैनिक सभ्यता कहाँ पे यूज रहे हैं, जम्मू कश्मीर में, आपको याद करना है। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश के दर्रे, ये सबसे महत्वपूर्ण भैया याद आपको करना पड़ेगा। आर एस पी 2018 में क्वेश्चन है, कॉलेज लेक्चरर में क्वेश्चन, बार बार क्वेश्चन पूछते हैं, याद आपको याद करना पड़ेगा। यहाँ पे एक है सिख किला, एक है रोहतांग, एक है बाड़ालाचा। अब इसको कैसे आप देखेंगे, इसको तो इस कहानी के माध्यम से समझते हैं। देखो जल है, ये जल है, ये जल है, इस जल दिखा तो तालाब है, समुद्र मान, इस यहाँ पे देखो शीत है, ठंड है, ठंड के कारण भी जल जम गया और ये क्या बन गया, हिम। अब पहले क्या है कि जब ये हिम नहीं था तो यहाँ पे जहाज ऐसे, सपोज कोई जहाज है, ये जहाज जल में तैर रहा है, इस जहाज को अपने अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, शिप, ऐसे चलते शिप। और आपको पता है इसके ऊपर ऐसे कुछ रहते हैं, इसके किला, किला टाइप का शिप, किला। तो ये जहाज जल में तैरता है, लेकिन ये जल जम गया, हिम बन गया, ये जहाज नहीं तैरेगा इसमें, ठीक है, नहीं तैरेगा, लेकिन जहाज को आगे जाना है, इसलिए जहाज क्या करेगा, इस बर्फ को यहाँ से काटेगा और काट कर क्या बनाएगा, एक तंग दर्रा, वो है तांग, तो काटता हुआ आगे बढ़ेगा तो अपने आप को बड़ा काम है, बाड़ालाचा। तो तीनों दर्रे याद होने चाहिए, सिख किला, रोहतांग, बाड़ालाचा। इसके अलावा नेक्स्ट है उत्तराखंड के दर्रे, उत्तराखंड, उत्तराखंड में आपको एक चीज याद रखनी है, हेमा मालिनी, हेमा मालिनी, माँ से माना, नी से लिपुड़े और नी से नीति, तीन दर्रे, माना, लिपुड़े, नीति। अच्छा इसको कैसे याद करना है, जैसे हेमा मालिनी आपको पता है बहुत प्रसिद्ध एक्ट्रेस है, जानी मानी स्त्री, तो कहीं पर भी जाएगी तो हेलीकॉप्टर से जाती है, या किसी ने देखा है इसको किसी साइकिल से, बस से, कार से नहीं देखते हो, हेलीकॉप्टर से। तो हेलीकॉप्टर उतरता है उत्तराखंड, माँ से माना, ली से लिपुड़े, नी से नीति, ठीक है।
इसके बाद नेक्स्ट हमारा सिक्किम, यहाँ पे आ जाओ सिक्किम, एस सिक्किम किया सिक्किम। क्योंकि सिक्किम एक ऐसा पड़ोसी राष्ट्र है, सॉरी पड़ोसी राज्य है, सॉरी राज्य हमारा, जो कि 3 ओर से पड़ोसी राष्ट्रों से घिरा है। इधर नेपाल गिरा हुआ है, लगी सीमा, भूटान, चीन। तो देखो 3 ओर से पड़ोसी राष्ट्रों से घिरा है। अब आपको पता है पड़ोसी तो बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं, खाने पर तो मैंने पता सबसे ज़्यादा आपको उससे परेशान पड़ोसी से। अगर आपने कोई बुराई सुनी आपने तो पड़ोसी की चाहिए अब जीवन को, यानी सबसे ज़्यादा हम इरिटेट किससे होते हैं, पड़ोसी से। इसलिए इस सिक्किम को पड़ोसी में बहुत ज़्यादा परेशान करता है। इसलिए लेकिन हर चीज़ की कोई लिमिट होती है। इसलिए यानी इस सिक्किम के पड़ोसियों ने नाक में दम कर दिया। यानी जैसे अपने गांव में किसी को प्रेशर करते जैसे कहते हैं तो नाक में दम कर दिया, नाक में नाक डाल दी, नाक का सिक्किम का एक नाक का। और आपको पता है कोई ज़्यादा प्रेशर करता तो सब कहाँ पे डाल देंगे, जेल में, जेनेवा। तो आपका नाथुला और जेनेवा कहाँ पे है, सिक्किम। इसके अलावा नेक्स्ट है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में कुछ दर्रे हैं, यहाँ पे मैं करता हूँ अरुणाचल प्रदेश के दर्रे कर लेते हैं। यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश के दर्रे कर रहे हैं। इसमें एक है यांगयांग, बोमडिला, दीपू और एक लास्ट है मणिपुर। मणिपुर का है कुजू दर्रा, मणिपुर का है कुजू दर्रा। जैसा कि कहते हैं कि सपोज हम फिल्म देखते थे तो फिल्म में देखते थे कि एक जो विलेन है वो मणि के पीछे बढ़ता है, मणि के पीछे, लेकिन जो हीरो है उस मणि को लेने के चक्कर में पड़ता है। तो जब देखता है कि सांप पीछे पीछे आ रहा है तो सब कुछ जान अपनी प्यारी होती है, इसलिए वो विलेन उस मणि को फेंकता है। वो कहता है कि हे नाग देवता, तेरा तुझको ही अर्पण, तेरा तुझको ही अर्पण, मणि तेरी है तुझको अर्पण, लेकिन मेरी जान बरस। इसलिए मणिपुर का क्या हुआ। धन्यवाद उसको, चैनल है इसको आज मेरे कहने से, क्योंकि काफ़ी वीडियो महत्वपूर्ण वीडियोज है कि क्लास की मान लो कि लाइफ अपनी जिंदगी को बदलने का एक माध्यम है। इसलिए आप जितने मेरे भाई बहन हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें, और वीडियो अच्छा लगा इसको शेयर जरूर करें, अपने मित्रों में करें, अपने जो स्टूडेंट आपको अड़ोसी उसको जरूर बताएं, क्योंकि हित आपका ही मेरा भी। धन्यवाद, उसको मिलते अगली